अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ जीएसके फार्मास्यूटिकल की एक बेहतरीन प्रोडक्ट जो कि इन्फेंट्स और किड्स के लिए बेहतरीन है। ये है ज़ैटेक्स एंटी एलर्जी बनाना फ्लेवर में। इस प्रोडक्ट की क्वालिटी ये है कि ये इन्फेंट्स के लिए 1-4 ड्रॉपर्स मॉर्निंग और नाइट टाइम में दें तो उन्हें किसी किस्म के रैशेस और ख़ारिश वगैरह से प्रॉब्लम नहीं होगी। सेम अगर आपके 2 या 3 साल के बच्चे हैं या 5 साल तक के बच्चे हैं, उनके लिए बेहतरीन प्रोडक्ट है और ये आजमूदा भी है और फ़ौरन इम्पैक्ट भी करती है। और एज़ फार एज़ माई यूज़ मुझे कोई साइड इफ़ेक्ट भी इसका नज़र नहीं है, तो मैं रिकमेंड करूँगा इस प्रोडक्ट को। लेकिन अपने डॉक्टर से इसको यूज़ से पहले ज़रूर डिस्कस कर लें। शुक्रिया।